भाई ये एसी देखो, ठीक है। अभी इसमें क्या है ना, अभी कूलिंग का मसला आया, हमने अभी आके यहाँ पे चेक किया, ठीक है। तो ये कंप्रेसर जो है वो बिल्कुल भी जो है वो ख़राब हो गया, चलने का कोई हिसाब किताब नहीं है। तो इसको जो है चेंज करना पड़ेगा, ठीक है। तो हम लोग चेंज करने के लिए क्या करेंगे ना, कि ये जो है एसी जो है वो 2.5 टन का एसी है, ठीक है। लेकिन इसमें जो है 2 टन का हिसाब से जो है, या 1.5 टन का हिसाब से इसका जो है कंप्रेसर इन्होंने जो है लगाया हुआ है, ठीक है। इसमें रोटरी कंप्रेसर लगाया, और इसमें जो है रेसिप्रोकेटिंग कंप्रेसर लगा हुआ था। तो हम लोग क्या करेंगे ना, कि इसको जब निकालेंगे ना, तो ये सेम मॉडल नहीं लगाएंगे हम लोग, वही लगाएंगे जो मशीन में कंपनी की तरफ से जो कंप्रेसर आता है वही कंप्रेसर हम लोग लगाएंगे, क्योंकि हम लोग उल्टा सीधा काम नहीं करते।